वार्ताकार। मध्य प्रदेश और राजस्थान में खांसी की दवा से कई बच्चों की मौत की घटना के बाद महाराष्ट्र का खाद्य एवं औषधि विभाग सतर्क हो गया है। इसी पृष्ठभूमि में एफडीए ने पुणे में एक बड़ी कार्रवाई करते हुए रेडिनेक्स फार्मास्यूटिकल्स प्राइवेट लिमिटेड द्वारा निर्मित खांसी की दवा रेस्पीफ्रेश टीआर का एक बड़ा स्टॉक जब्त किया है। एफडीए ने कंपनियों और दवाओं का निरीक्षण भी किया गया है और इसके बाद एफडीए की तरफ से सभी को चेतावनी दी गई है, सभी को ध्यान रखने को कहा गया है और यह कहा गया है कि स्पष्ट रूप से कहा गया है कि 2 साल के कम उम्र के बच्चों को किसी भी प्रकार की कफ सिरप नहीं दी जानी चाहिए। इसलिए माता पिता और डॉक्टरों को इन नियमों का कड़ाई से पालन करना चाहिए। वर्तमान में खाद्य एवं औषधि प्रशासन का यह अभियान पूरे महाराष्ट्र राज्य में चल रहा है और खांसी की दवाओं की गुणवत्ता और सुरक्षा पर विशेष ध्यान दिया जा रहा है। ते पण हे तेच म्हणतो नको ते आढळण्याचं त्यांच्या एनर्जी सांगितलं. आम्ही पुन्हा आपले इन्स्पेक्टर त्याचे ज्याचे सॅम्पल झालेले नाही त्याचे सॅम्पल घेऊन टेस्टिंगला पाठवतो ते कफ सिरपचे. त्याचप्रमाणे ट्रेडमध्येही काही सॅम्पल्स कलेक्ट करा. सर इसी विषय में एक सिरप का स्टॉक हमने अभी ये किया है जी. कौन सा वो सिरप है और क्या उसमें कंटेंट थे, मैंडेटरी कुछ आया था? पुणे डिवीज़न में हमने रेस्पीफ्रेश टीआर नाम के सिरप का स्टॉक एक कराड़ और पुणे में हमने पाया है. हमने उसको प्रोहिबिट कर दिया है. वहाँ से हम सैंपल भी ले रहे हैं हमारे इंस्पेक्टर. और रेडिनेक्स फार्मास्यूटिकल प्राइवेट लिमिटेड अहमदाबाद की उत्पादक कंपनी है, उसका स्टॉक है. इसके बारे में हमको जानकारी गुजरात गवर्नमेंट से मिली थी.